कोई नहीं। बुरे मरेंगे, या तो इस कॉर्नर पे ही रोकना एकदम पूरा। कॉर्नर पे रोकें। वो गाड़ी ले, वो गाड़ी ले, वो गाड़ी ले ले, ब्लॉक करेंगे पूरा। एक और लेके आए कोई ढूंढ। इधर लगाए। हाँ इधर नजदीक लगाते हैं, थोड़ा साइड में लेना गाड़ी। गाड़ी आ रही, गाड़ी आ रही, गाड़ी बगी है, बगी। ये तू है क्या? चौथी है। क्या कर रहा है ये? चल लगा। तू तो पीछे रख। अभी मैं बगी उड़ा देता। बीच में किस लिए जगह छोड़ी है? थोड़ी पीछे कर बस। बस, हाँ, ठीक। इसको भी ब्लैक कलर में कर। बैठ के ब्लैक कलर। थोड़ी पीछे ले रहा था रे, उसके बीच में गैप था। इधर भी एक लाके फंसा दो कुछ मैं पीछे। इधर देख रहा हूँ, मिलिट्री बेस की तरफ देख रहा हूँ। इधर भी एक लाके फंसा दो कुछ मैं पीछे। इधर देख रहा हूँ, मिलिट्री बेस की तरफ देख रहा हूँ। ठीक, म- यहाँ और लगाओ यार, यहाँ से मैं नहीं एक निकलेगी। पीछे, अरे नहीं निकलने देंगे, आगे फंस जाएगी। यही यही लगा देते हैं जो भगी हुई है ना। टूटी हुई कोई कवर मारो, पीछे से कवर मारो। किसी पास से हील एक्स्ट्रा है क्या? पेन किलर मेरे पास 5 पड़े हैं। बैंडेज, क्योंकि बैंडेज इस टाइम बैंडेज बहुत काम आएगी। बैंडेज ओनली 30 मेरे पास 10। निकलेंगे तो जाएगी। आएगा तो इधर ही बनेगा, तो इधर ही, उधर से आएंगे बंदे, क्योंकि वो ब्रिज, वो भी ब्रिज। निकल जाएंगे। तो क्या? ये तो निशानगी वाला है। कैसे उनको पता चल गया कि जोन उधर बनेगी, पहले से ही करा चुके हैं। हाँ सब। कोई जोन से ही खेलता है भाई, जोन के एंड में रहेंगे। वो जोन वाले अब आएंगे, बाकी जो जोन का पूरा ध्यान रखते हैं वो देख। सब कुछ फॉर लाइव मिल गया। झटका अच्छी जगह खड़ा है वैसे। मिलिट्री वाला तो इधर आएंगे नहीं। फेस तो ओपन ही करेंगे यार, गोलियां तो अच्छी खासी लगेंगी। पीछे हुआ पीछे भी देख ले, सरप्राइज देखते दे दिया रहना। तेरे को मैंने। नहीं, कहीं का सरप्राइज? हाँ दे दिया, दे दिया। इसके इस पे लगा। यहाँ पे किस पे लगे तेरे? इसके इस पे मैंने तेरे को स्नाइपर का दिया था ना, वो पिछली बार दिया था, इस बार दिया पिछली। तो सप्रेसर मत लगा, रिकॉल जब तक रहे। कंपनसेटर है नहीं, फ्लैश हेडर काम का नहीं। तो निकाल ले साइड में बेस्ट। किसी के पास स्टॉक है क्या? चिकपेड हाँ, तो ग्रिप, हमें ग्रिप है क्या? मेरे पास एक ही ग्रिप है, मैं एक्सचेंज कर रहा हूँ। कुछ नहीं है। आई थिंक उधर बंदा है क्या? उधर देखना एक बार, मेरे को कुछ दिख रहा है। पता नहीं क्या क्या है। ड्रॉप कैन शॉट। कौन रोके? वो एक फ्लेयर गन चली उधर लेफ्ट में, 300 पे। इधर से कुछ दिखेगा नहीं। चलो कोई नहीं, अपन सही जगह है अभी तक। टू एट्टी
ओ तेरी जोन तो इस ब्रिज के ऊपर ही बना है भाई। वही तो कह रहा हूँ। ये गाड़ियाँ फोड़ देते हैं यार, सही ऐसा करते हम्म। हैं इनके कवर ले लेते हैं। अरे नहीं साला नहीं यहीं नहीं, पे ये फोड़ना सही बेटर है। वही तो कवर ले सकते हैं अपने। पर गोलियां नहीं है इतनी, गोलियां नहीं है इतनी। छोटे छोटे सब मारो भाई। अरे छोड़ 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 छोड़, क्यों तो मारना है? अबे क्यों बुला रहा है, बुला क्यों रहा है तू? कौन सी वाली खेल रहा है? हाँ इनके, अरे हाँ, इनके आगे वाला एक टायर फोड़ दो और वो, बस दो टायर फूटे आगे वाले आगे चले। वाले से क्या होगा, फुटेगी नहीं चीज। ये वो है ना, गासिया, गासिया है डासिया। तू आओ यार, आगे अरे भागना किधर है, वो घड़ी है, घड़ी घड़ी। उठ गए हमारे। भैया। फोर किल। किसको मिले रे? फोर किल भैया। साले गोलियां मैंने चलाई सबसे ज्यादा।